हरित नमस्कार बंधुओं। आज मैं अपनी 5वीं पर्यावरणीय कविता के साथ अपने YouTube चैनल स्प्रेडिंग एजुकेशन बाय वशिष्ठ पर आप सभी बंधुओं से रूबरू हूँ। पर्यावरणीय कविताओं की कड़ी में ये हमारी 5वीं पर्यावरणीय कविता है, जिसे हम आपके साथ शेयर करते आ रहे हैं। और आज की कविता का विषय है वृक्ष की महिमा, वृक्ष पेड़ों की महिमा। जीवन जीने का नाम है, जीवन जीने का नाम है, तो मृत्यु शाश्वत सत्य है। जीवन जीने का नाम है, तो मृत्यु शाश्वत सत्य है। जिस दिन मरोगे एक पेड़ लेकर ही जलोगे। जिस दिन मरोगे एक पेड़ लेकर ही जलोगे, अपने तन की मुक्ति खातिर। एक पेड़ लगा दो यारो, प्रकृति का कर्ज चुका दो यारो। पेड़ हमारी शान है, पेड़ हमारी शान है, शुद्ध पर्यावरण की जान है। पेड़ हमारी शान है, शुद्ध पर्यावरण की जान है। अब तो दिल्ली दूर नहीं, काले प्रदूषण का संज्ञान है। अब तो दिल्ली दूर नहीं, काले प्रदूषण का संज्ञान है। ऑक्सीजन बिना जीना मुश्किल है, ऑक्सीजन के बिना जीना मुश्किल है। वृक्षों की कतार लगा दो यारो, प्रकृति का कर्ज चुका दो यारो। एक पेड़ लगा दो यारो। ग्लोबल वार्मिंग का प्रकोप बढ़ा। ग्लोबल वार्मिंग वैश्विक ताप जिसे कहते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग प्रकृति पर्यावरण के लिए वैसे शब्द हैं जो हमें हर तरफ से हानि पहुंचाते हैं। गर्मी धरती के प्रताप की एक सीमा है। उस सीमा से अधिक यदि धरती तपती है, पहाड़ तपते हैं, तो ग्लेशियर पिघलेंगे। उसका असर समुद्र में जल की मात्रा बहुत बढ़ सी जाएगी। उस वक्त फिर उस जल का कोई सीमा न होगा। तो ग्लोबल वार्मिंग का प्रकोप बढ़ा, धरती पर तापमान चढ़ा। ग्लोबल वार्मिंग का प्रकोप बढ़ा, धरती पर तापमान चढ़ा। प्रचंड धूप से बचना है, प्रचंड धूप से बचना है। छायादार वृक्षों की भरमार करा दो यारो। छायादार वृक्षों की भरमार करा दो यारो, प्रकृति का कर्ज चुका दो यारो। वृक्ष कटने से जंगल घटते हैं, वृक्ष कटने से जंगल घटते हैं। गांव की जगह शहर बसते हैं। वृक्ष कटने से जंगल घटते हैं। बहुत सारे शहरों को आप देखेंगे कि प्रकृति के सुरम्य वातावरण में बसने को बसाने को आतुर लोग और सरकारें जंगल और पहाड़ को काट करके उन शहरों का विस्तार करते हैं, जहां उन्हें प्रकृति का सानिध्य भी मिले, शहर का सुख भी मिले, आधुनिकता का जीवन भी जिए। तो पेड़ काटते हैं आप, शहर बसाते हैं।
उसका असर क्या होता है कि वृक्ष कटने से जंगल घटते हैं, गांव की जगह शहर बसते हैं, पशु पक्षियों के घर उजड़ते हैं। वृक्ष कटने से जंगल घटते हैं, गांव की जगह शहर बसते हैं, पशु पक्षियों के घर उजड़ते हैं। उजड़ते घरों को बसाने हेतु, उजड़ते घरों को बचाने हेतु वृक्ष का संसार बसा दो यारो, प्रकृति का कर्ज चुका दो यारो। वृक्ष तो है संतान समान, वृक्ष तो है संतान समान, वृक्ष की महिमा जाने इंसान। ऑक्सीजन की टंकी है इसमें, शीतल छाया बरसती है इससे। वृक्ष लगाकर, वृक्ष बचाकर मानवता का कल्याण करा दो यारो, प्रकृति का कर्ज चुका दो यारो, एक पेड़ लगा दो यारो। और अंत में है, पटोरी की माटी से उपजे, पटोरी की माटी से उपजे पर्यावरण संरक्षण एक अभियान का। वृक्ष लगाकर, वृक्ष बचाकर इसको आगे बढ़ा दो यारो, प्रकृति का कर्ज चुका दो यारो, जीते जी 2-4 पेड़ लगा दो यारो। ये पर्यावरणिक कविता थी, 5वीं पर्यावरणिक कविता, जिसमें हमने कोशिश की है कि वृक्षों के बारे में, पेड़ों के बारे में, जंगलों के बारे में आपसे उम्मीद करें, आपसे अनुरोध करें, आपसे अपील करें कि आप उसे बचाएं और बचाकर मानव का कल्याण करें, प्रकृति को सांस लेने का मौका दें, पर्यावरण को सजाते रहें, प्रदूषण को भगाते रहें। तो दोस्तों, ये थी हमारी 5वीं पर्यावरणीय कविता। फिर हम आगे अपनी पर्यावरणीय कविताओं के साथ आपके साथ रूबरू होंगे। अगर आपने हमारे इस स्प्रेडिंग एजुकेशन बाय वशिष्ठ नामक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो देखिए, अगर पसंद आए तो सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि पर्यावरण से जुड़े हुए गतिविधियों को हम इस पर स्थान देते हैं, इस प्लेटफॉर्म पर स्थान देते हैं, बिना कोई चहक महक के, बिना कोई लाभ लुभाव के, बिना कोई मॉडर्न टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किए हुए, सरल भाव से, सरल रूप में हम आपके साथ प्रस्तुत होते हैं। उद्देश्य सिर्फ इतना है कि सरल भाव में जो हमारा पवित्र उद्देश्य छिपा है प्रकृति और पर्यावरण को बचाने का, वो आप तक पहुँचे और आप इससे आगे बढ़ाएं। नमस्कार, धन्यवाद।